नमस्ते बच्चों। आज हम एक बहुत प्यारी और सोचने वाली कविता पढ़ेंगे। इस कविता का नाम है अब ये चिड़िया कहाँ रहेगी। आइए मिलकर समझते हैं कि हमें इससे क्या सीख मिलती है। आंधी आई जोर शोर से, डालें टूटी झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी। बेचारी चिड़िया रोती है, टूटी डाली पर बैठी है, सोच रही है मन ही मन अब वो कहाँ रहेगी। हमने खोली अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, आओ चिड़िया घर में रहो, हम तुम्हें बचा लेंगे। पर वो ची ची करती है, घर में तो वो नहीं रहेगी। उसका घर तो पेड़ हैं, दीवारें उसे नहीं भाती। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे उसका घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़ें, किससे ये सब बात कहेगी। तभी समझ आए हम सबको, चिड़िया का घर प्रकृति है। पेड़ बचेंगे चिड़िया बचेगी, यही सच्ची सीख है। तो बच्चों, इस कविता से हमें ये सीख मिलती है कि चिड़ियों का असली घर पेड़ होते हैं, हमारे घर नहीं। हम चाहें तो उन्हें अलमारी में नहीं बल्कि पेड़ लगाकर और उन्हें बचाकर मदद कर सकते हैं। अगर पेड़ कटेंगे तो चिड़ियाँ बेघर हो जाएंगी। इसलिए हमें प्रकृति से प्यार करना चाहिए